टॉपिक नाउ 65। जब मन करता है तब ज्वाइन करते हो, व्हाई आर यू पीपल ज्वाइनिंग लेट? 5 मिनट्स ऑल्सो मैटर्स यू नो फॉर दीज टाइप ऑफ सब्जेक्ट्स। एंड इफ यू डोंट अंडरस्टैंड द बिगनिंग, इट वुड बी डिफिकल्ट फॉर यू टू कोप अप। फाइन, चलो। सो नाउ लेट मी स्टार्ट ऑफ। ओके, व्हेन आई स्टार्टेड ऑफ विद बुलियन अलजेब्रा, यस स्मिथ, व्हेन आई स्टार्टेड ऑफ बुलियन अलजेब्रा आई हैड टोल्ड यू दैट वी आर गोइंग टू सिंप्लीफाई अवर बुलियन फंक्शंस बाय डिफरेंट मेथड्स। फर्स्ट वन दैट वी स्टडीड वाज थ्रू फर्स्ट वन वाज बुलियन अलजेब्रा। For simplifying a Boolean function using Boolean algebra, we studied the theorems and postulates, and using those theorems and postulates, we were simplifying our equations. Next method is K-maps, and third, tabulation. Okay, so in today's class, now we will be starting with our third chapter, that is chapter number 3, which is K-maps. Simplification of Boolean functions using K-maps. Why K-maps? These maps were invented. Actually, the original name of this is WEITCH, Weitz diagram. Okay. This person Weitz had first invented this method of simplification of Boolean functions, and then Carnot, he made some modifications to this diagram, and then this diagram is named after him, K-maps. Okay, these are also known as Carnot map. Fine. Now, simplification method follows maps. Map method generally is used for simplifying our Boolean functions. It is, if we call this map, they are representations of your truth table, or we can say extended graphical representation of your Venn diagram. Okay, truth table, आप truth table के through जो आपके functions को represent करते हो, you represent, you have different min terms over here, and wherever it is one, this is your function. The same thing you can represent through K-maps. Similarly, we studied that if this is our Venn diagram, each part of a Venn diagram represents different min terms. Okay, this is x, y dash, this is x dash y, this is x, y, and this is x dash y dash. So we represent our min terms using Venn diagram, we represent them using truth table. Similarly, now we'll be representing our functions through K-maps, and that would be the most easiest way for you all to simplify the Boolean function. Okay, now what does this K-maps can be used for two variable functions, three variable functions, four variable functions, five variable functions. Ab chaho utne variable ka Boolean function, if it is given to you, you can simplify it using K-map. But as and when the number of variables increases, the complexity would increase. Okay, let us start seeing an example of two variable function first. Now, what is this K-map? How to design K-map? This is a map. If I have two variables in my function, function of f of xy equals to x dash y plus xy. Suppose this is my function. Okay. Now, how do you represent this in a K-map? When it is a variable of when it is a function of two variables, how many min terms will it have? Tell me, how many min terms will it have quickly? Only two answers I got from an entire class of 70 students here right now. Yes, I will have four min terms. If I have three variable function, 2 raised to 3, which is 8 min terms. If I have four variable function, I will have 2 raised to 4, which is 16 min terms, right? So each box over here in the map represents the min terms.
So if it is a two variable function, my k map will have how many boxes? It will have four boxes. ठीक है? If it is a three variable function, my k map would look like this. How many boxes will it have? Eight boxes for a three variable function. Okay? यहाँ पे आप x लिखोगे, here you will write y. Similarly for three variables, one variable you will keep over here, other two variables you will write over here. Fine. You can also design the map in this way, vertical one. If here you have like this, here you can place two variables like this. ठीक है, अभी हम आगे सीखेंगे and it would be understandable. But for now, what does each box in a map indicate? It indicates minterms. So if your function is a four variable, your k map will have 16 boxes. पता चला इतना? फिर how are we going to populate the map? We'll be studying later. But first of all, you should be knowing the size of the map. Your size of the map depends upon the number of variables in your function. Okay? चलो, now what we will be writing in that function? Two variable map. I told you, write one variable on one side, the other on another. This would be your minterm 0. This is minterm 1. Minterm 2, minterm 3. Do you all know what is M0? What does M0 represent? What does M0 represent? X dash, Y dash. Yes. So, yahan pe X is 0, X is 1. X is 0, X is 1. Okay, so now what does this box represent? This box represents X dash, Y dash. हम जब भी K-map बनाएंगे, we will write like this. ऐसा लिख देंगे. ठीक है? So, what would this term be? X dash, Y dash. What would this term be? X dash, Y. This one, X, Y dash. And this, X, Y. इतना पता चला? So this is the significance of each box in your map. Clear? Now I'll show you how to use this map. Abhi we are studying for only two variables. Okay. Now a function is given to you like this. F equals to x dash y plus x y. You are asked to simplify this function. So first task is what? You prepare a k map for it. This variable, this function is of two variables, x and y. So I made a k-map with four minterms, four boxes. Okay, you'll write 0, 1 over here, 0, 1 over here. Now, where will x dash y, which box signifies x dash y? X dash and y. So this box, so place a 1 over here. ठीक है? X, y, what will you do? Place a 1 over here. This is how we will be placing the min terms in our function. The terms which are there in your function, you have to place one in your k-map for it. Okay? Next step is how to simplify a Boolean function using k-map. You have to form groups of ones. Groups of ones in your map. How would you group the ones? You can group the ones either horizontally or vertically. ठीक है? One का group बनाना है. You can group the ones either horizontally or vertically. Diagonal grouping is not allowed. Groups again can be, अभी हम सिर्फ two variable का बनाया है, so I will not say talk about it, but groups can be, you can form groups of 2, 4, 8, 16, 32, इन इतने के ग्रुप बन सकते हैं. If you have three ones together, three ones in a row, you cannot form group of three. It should be in power of two. इतना पता चला? ग्रुप बनाने हैं हमें. Groups can be formed only horizontally or vertically, and grouping should be done in the power of two. Okay. Next point is, our main aim is you have to form minimum number of groups with maximum number of group size. Like
अगर ये चार वेरिएबल का मैप है, फर्स्ट ट्राई टू फाइंड आउट, मैक्सिमम दो का ही ग्रुप बन सकता है इधर, ठीक है? अगर यहाँ पे चारों वेरिएबल में वन होता, देन आई फर्स्ट गो फॉर ग्रुप ऑफ फोर, आई नॉट गो फॉर ग्रुप ऑफ टू. ओके, हियर आई हैव ओनली टू वे वंस, सो व्हाट आई डू इज आई फॉर्म अ ग्रुप लाइक दिस. ठीक है, ग्रुप बन गया. नाउ डू आई हैव एनी वंस पेंडिंग? यस. थर्ड पॉइंट ओवर हियर इज कवर ऑल द वंस, एक भी वन रह नहीं जाना चाहिए. ठीक है, सो दीज थ्री पॉइंट्स वी हैव टू फॉलो. नाउ व्हाट डिड वी डू? वी फॉर्मड अ ग्रुप ऑफ टू ओवर हियर. अब नेक्स्ट स्टेप क्या है? ग्रुप्स बन गए आपके मैप में. नेक्स्ट स्टेप इज हाउ वुड यू रिप्रेजेंट दिस ग्रुप? फॉर रिप्रेजेंटिंग दिस ग्रुप यू हैव टू फाइंड द कॉमन टर्म ओवर हियर. ये वन और ये वन में कॉमन क्या है? व्हाट इज कॉमन बिटवीन दीज टू? वाई पार्ट इज कॉमन, इधर x की वैल्यू x डैश है, इधर x की वैल्यू x है. बट इन इफ आई लुक कॉलम वाइज, y इज कॉमन इन दिस टू टर्म्स, सो दिस ग्रुप इज रिप्रेजेंटेड एज y, एंड हेंस y वुड बी माय आंसर. दिस वाज अ वेरी स्मॉल वन, सो यू विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड इट प्रॉपरली. आई टेक वन मोर एग्जांपल फॉर अ टू वेरिएबल मैप. सपोज माई फंक्शन इज एक्स डैश वाई प्लस एक्स वाई डैश प्लस एक्स वाई. चलो क्विकली टेल मी हाउ वुड बी डू इट. फर्स्ट ऑफ ऑल एक्स डैश वाई, वेर इज एक्स डैश वाई? इट इज हियर. एक्स वाई डैश, वेर इज एक्स वाई डैश? हियर. यस, देन वेर इज एक्स वाई? हियर. चलो नाउ टेल मी हाउ मेनी ग्रुप्स विल आई बी एबल टू फॉर्म? एक ये वाला बनेगा और एक ये वाला बनेगा. ठीक है, चलो. सो व्हाट वुड बी माय सिंपलीफाइड वन? व्हाट इज कॉमन इन दिस ग्रुप एंड व्हाट इज कॉमन इन दिस ग्रुप? हियर एक्स इज कॉमन एंड हियर वाई इज कॉमन, सो एक्स प्लस वाई वुड बी योर आंसर, सिंपलीफाइड फॉर्म. ग्रुप्स कैन ओवरलैप. यस स्मिथ, ग्रुप्स कैन ओवरलैप. देखो यहाँ पे व्हेन आई फॉर्म्ड ग्रुप लाइक दिस, ध्यान से देखना. व्हेन आई फॉर्म्ड द फर्स्ट ग्रुप लाइक दिस, अब ये वाला वन रह गया. बट आई विल, वॉट वॉज अवर गोल? मैक्सिमम ग्रुप साइज, मिनिमम नंबर ऑफ ग्रुप्स. तो अगर यहाँ पे एक वन रह गया है, वॉट आई विल चेक? आई चेक स्टिल इज इट पॉसिबल टू फॉर्म ग्रुप ऑफ टू? यस, ग्रुप ऑफ टू इज पॉसिबल, सो आई विल नॉट गो फॉर ग्रुप ऑफ वन. ओके, सो वॉट आई डू इज दो का ग्रुप बनाऊंगी. क्लियर? डिड यू अंडरस्टैंड? चलो लेट अस सी थ्री वेरिएबल एग्जाम्पल. फर्स्ट ऑफ ऑल बिफोर शोइंग यू, बिफोर गिविंग यू एग्जाम्पल, आई हैव टू शो यू द मैथ. फॉर थ्री वेरिएबल एज आई टोल्ड यू, यू विल हैव एट मिन टर्म्स. आई एम मेकिंग अ हॉरिजॉन्टल वन. जनरली वी विल बी फॉलोइंग दिस टाइप ऑफ प्रैक्टिस, बट आप वर्टिकल भी बना सकते हो. जहाँ पे यू हैव मोर नंबर ऑफ बॉक्सेस, देयर यू विल मर्ज द वेरिएबल्स. यहाँ पे ऐसा रखोगे, ठीक है? नाउ एक्स would be 0, 1. But for YZ, what will we write about the boxes over here? Our gray code. Only one bit should change at a time. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Dekho, if you make a mistake over here, then you will get wrong answers. Okay? The answer, I'm repeating, you will apply gray code over here. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Here, what does 0, 0 stand for? Y dash, Z dash. Okay? This is minterm 0, this is 1, this is 2, and this is 3. This is 4, 5, 6, 7. देखो वन यहाँ पे आप ध्यान से देखो, दिस इज 0 0 0 यानी m 0, 0 0 1 m 1, 0 1 1 m 3, 1 1 stands for 3 ना, 0 1 0 is 2, 1 0 0 is 4, 1 0 1 is 5, 1 1 1 is 7, and 1 1 0 is 6. So this is how you will be placing your minterms. Is that clear? आपको ये ध्यान में रखना है. You have to place in the form of gray code. Okay? चलो now let us see example.
Okay, this is a big example given to us, and we will be quickly simplifying it using KMap. This is a function of how many variables? Three variables. So what we will do, we will design the KMap here. X over here, YZ over here. Write 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Chalo, let us look at the first term, X dash, YZ. X dash is over here, YZ kahan pe hai? Idhar. Okay? Chalo, tell me X dash, YZ dash. Where will I write it? First row is X dash, YZ dash kahan pe hai? YZ dash here. First row, second, last column. Right. M4 kisne likha? M4 is what? M4 yani 100. 100 is X, Y dash, Z dash. Suraj, you're wrong, okay? Chalo, fir X, Y dash, Z dash. X over here, Y dash, Z dash is here. X, Y dash, Z. X, Y dash, Z is here. Chalo, now quickly form groups. One group over here, the other group over here. Chalo, what is common in this group? एक तो इस रो में है दोनों तो x डैश कॉमन है और इस रो में है तो क्या कॉमन है y इज कॉमन z इज चेंजिंग सो x डैश y एंड व्हाट वुड बी दिस दिस वुड बी x इधर x कॉमन है और इन दोनों में क्या कॉमन है y डैश कॉमन है फाइन सो दिस इज x डैश y प्लस x y डैश इज द सिंप्लीफाइड फॉर्म ऑफ दिस के मैप ओके Here we are representing our functions in SOP POS form. So XOR gate, आपको पता होना चाहिए. This can be implemented using XOR gate. But यहाँ पे हमें जो answers मिलेंगे, those answers would be in the form of sum of products. Okay? Don't we have to fill empty boxes with zero? No. You don't have to fill up the empty boxes with zero. Zero has a specific meaning which I'll explain you later. Okay? POS के लिए हम zeros use करेंगे इसमें. चलो वन मोर एग्जाम्पल आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू डू इट इन द नोटबुक क्विकली स्टार्ट सॉल्विंग हाँ एक और चीज आपको बताती हूँ ऑल ऑफ यू आई वॉन्ट यू टू पे अटेंशन ओवर हियर You can also form groups like this. This can is allowed. See, whenever we are designing bigger K maps, उसको आप कैसे consider करोगे पता है? उसको एक book की तरह consider करोगे. Can I fold my book from here? बीच में से मैं book को fold करूंगी, right? So all the overlapping boxes can be grouped together. ठीक है बड़े मैप में आपको ज्यादा पता चलेगा यहाँ पे मैं यहाँ पे चार का भी ग्रुप बना सकती हूँ फिर चार का इफ इट्स नॉट पॉसिबल आई कैन गो फॉर ग्रुप ऑफ टू अंडरस्टैंड इन बिगर के मैप्स यू विल बेटर अंडरस्टैंड मैं फोल्डिंग बुक की बात कैसे कर रही हूँ बट यहाँ पे यू कैन फॉर्म ग्रुप्स ऑफ दीज टू एज वेल ओके चलो स्टार्ट सॉल्विंग दिस X dash Y Z X dash Y Z X Y dash Z dash X Y dash Z dash X Y Z and X Y Z dash X Y Z dash okay चलो now this one group right अब देखो अगर आप इसको group करना चाहोगे तो you can all of you pay attention here मैंने एक ग्रुप ये वाला बनाया एंड आई नो दैट इन दिस वाई जेड इज कॉमन दोनों वन वन है ठीक है वाई एंड जेड इज कॉमन फॉर दिस टू एक्स इज नॉट कॉमन अब यहाँ पे एक वन है यहाँ पे एक वन है इफ आई फॉर्म ग्रुप ऑफ दिस टू तो ये वन रह जाएगा अगर ये वन रह गया तो आप उसको इसके साथ बनाओगे तो अननेसेसरीली ये वाला जो ग्रुप आपने बनाया दैट वॉज यूजलेस फाइन इफ यू जस्ट डिजाइन ग्रुप्स लाइक दिस दो ग्रुप से आपका काम हो रहा है तो अननेसेसरीली व्हाई आर यू फॉर्मिंग दिस ग्रुप डिड यू अंडरस्टैंड अगर आपके वंस कवर हो गए हैं देन नो नीड टू फॉर्म दिस ग्रुप
चलो सो व्हाट इज कॉमन बिटवीन दिस एंड दिस, एक तो है नीचे वाली रो में, सो एक्स इज कॉमन, एंड फ्रॉम दीज टू व्हाट इज कॉमन, जेड डैश, है मैम एक ना, डाउट बोलो। मैम, वो एक्स वाई जेड 1 0 वाले में कॉलम में ही क्यों आया, नहीं, वो एक्स मुझे। वाई जेड इज दिस, मैंने भूल से गलत किया था, दिस इज एक्स वाई जेड एंड दिस इज एक्स वाई जेड डैश, मैंने पहले ये वाला वन प्लेस कर दिया था ना। डू यू हैव सम अदर क्वेश्चन? नो मैम, मतलब यही था क्वेश्चन कि एक्स वाई जेड डैश वहां पे क्यों आ रहा है अभी। एक्स वाई जेड डैश ये है, देखो दिस इज एक्स, दिस इज वाई एंड दिस इज जेड डैश, इसलिए एक्स वाई जेड डैश इधर आया। मैम व्हाट इफ एक्स वाई जेड डैश इज ओके नॉट देयर? ओके यस, वेरी गुड क्वेश्चन, ही सेइंग व्हाट इफ एक्स वाई जेड डैश इज नॉट देयर। चलो टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस। इसमें कॉमन क्या है? वाई जेड। अब ये वन बेचारा अकेला रह गया। ओके वी सेड दैट वी हैव टू फॉर्म ग्रुप्स इन पावर ऑफ टू, पावर ऑफ टू, टू रेस टू जीरो इज वन, अकेले का ग्रुप भी बन सकता है, सो ये अकेला रह गया, सो व्हाट इज कॉमन इन दिस, एक्स वाई जेड डैश, वाई डैश जेड डैश, ये पूरी मिन टर्म आ जाएगी, अंडरस्टूड? सो इफ आई कुड नॉट फाइंड एनी कॉमन एनी ग्रुप फॉर दिस, यू कैन ऑल्सो फॉर्म ग्रुप ऑफ वन, ठीक है। चलो नाउ मूविंग अहेड, एक और एग्जाम्पल, आई वॉन्ट यू टू नोट दिस डाउन इन योर नोटबुक। हाँ नोटबुक में खुद सॉल्व नहीं करोगे तब तक नहीं समझोगे। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल, अब क्या करोगे? नाउ द फंक्शन विच इज गिवन टू यू इज नॉट इन द फॉर्म ऑफ स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स। स्टैंडर्ड प्रोडक्ट यानी क्या? मिन टर्म यानी क्या? इट शुड हैव ऑल द वेरिएबल्स इन इट। अब आप देखो तो इधर आई डोंट हैव बी ओवर हियर, आई डोंट हैव सी इन दिस टर्म, राइट? तो कन्वर्ट टू प्रोडक्ट ऑफ सम। हाँ फर्स्ट टाइम अगर आपको प्रोडक्ट ऑफ सम नहीं कहेंगे, वी विल, ये प्रोडक्ट ऑफ सम ही है, द फंक्शन गिवन टू अस इज इन प्रोडक्ट ऑफ सम, यहाँ पे सम है और ये सब प्रोडक्ट्स है, बट वी विल कॉल इट इन द स्टैंडर्ड प्रोडक्ट फॉर्म या मिन टर्म फॉर्म, ये मिन टर्म्स नहीं है। ओके सो इनिशियली आपको करना पड़ेगा, बट आई विल डायरेक्टली शो यू हाउ टू डू इट। अगर आपको पहले पता नहीं चलेगा तो आप क्या करोगे, इसमें बी इंट्रोड्यूस करोगे, ए डैश सी बी प्लस बी डैश, ठीक है, फिर उसको एक्सपैंड करोगे एंड देन यू विल कम टू फाइनल वन, बट यू कैन डू इट डायरेक्टली ऑल्सो, नो नीड ऑफ गोइंग फॉर सो मेनी स्टेप्स, एक्स्ट्रा स्टेप्स। ए बी सी, ध्यान रखना हियर डोंट प्लेस एक्स वाई जेड, हाँ वॉट एवर वेरिएबल्स योर फंक्शन इज गिवन इन यू हैव टू प्लेस दोस ओनली ओवर हियर। चलो ए डैश सी, ए डैश सी कहाँ पे है? ए डैश इधर है और सी कहाँ पे है? सी इधर भी है और इधर भी है, फाइन, सो व्हाट यू विल डू, यू विल प्लेस वंस इन बोथ द प्लेसेस। पता चला ए डैश इधर है और सी कहाँ पे है? हियर एंड हियर, सो प्लेस वंस एट बोथ द प्लेसेस। सिमिलरली ए डैश बी, ए डैश कहाँ पे है? फर्स्ट रो, वेयर डू आई हैव बी? बी आई हैव इन द थर्ड एंड फोर्थ रो, फोर्थ कॉलम, थर्ड में आई ऑलरेडी हैव प्लेस्ड अ वन, सो व्हाट आई विल डू इज आई विल प्लेस अ वन ओवर हियर। चलो नेक्स्ट वन, ए बी डैश सी, ए बी डैश सी इज हियर, बी सी, वेयर वेयर डू आई हैव बी सी? बी सी इज इन दिस कॉलम, ये बी सी है तो उस कॉलम में एक जगह पे वन है ही, आई प्लेस अ वन ओवर हियर एज वेल। डिड यू अंडरस्टैंड? सबको पता चला, पूरा एक्सपैंड करने की जरूरत ही नहीं है, जहां पे भी बी सी है टिक दो कॉलम, सबको मिल जाएगा, प्लेस वन ओवर देयर। चलो नाउ लेट अस फॉर्म ग्रुप, फर्स्ट ऑफ ऑल 8 का ग्रुप पॉसिबल? नहीं। 4 का ग्रुप पॉसिबल? यस, सो फर्स्ट गो फॉर दिस बिगर ग्रुप। ओके बिगर ग्रुप पॉसिबल, नाउ टेल मैम, व्हाट इज, हाँ हम लोग ए डैश सी में हम लोग बी को 0 कर रहे हैं। ए डैश सी है, ठीक है, ए डैश सी इज नथिंग बट ए डैश बी सी प्लस ए डैश बी डैश सी,
राइट, आप ऐसे लिखते हो ना, ए डैश सी के अंदर बी प्लस बी डैश मल्टीप्लाई करोगे आप, यस बी प्लस बी डैश इज वन, इसलिए वन मल्टीप्लाई किया, तो ये क्या बन गया, ए डैश बी सी प्लस ए डैश बी डैश सी। ठीक है, तो वेर इज ए डैश बी सी, ए डैश इज हियर, बी सी इज हियर। वेर इज ए डैश बी डैश सी, ए डैश इज हियर, बी डैश सी इज हियर, तो ये दोनों जगह पे वन आ गए। बट इसलिए मैंने आपको क्या सिखाया कि अगर आपको ऐसा पूरा एक्सपांड नहीं करना है तो आप क्या करोगे, ए डैश सी बोला है तो ए डैश कहाँ पे है, ए डैश इज इन दिस रो, एंड सी कहाँ पे है, सी इन दोनों कॉलम में है। फाइन, सो यू हैव टू प्लेस अ वन इन द फर्स्ट रो एंड दीज टू कॉलम्स, अंडरस्टूड, यानी इन दो जगह पे आएगा, पता चला? हाँ कि ना, यस ओके, ये सो व्हाट वी वर डूइंग, हाँ वी हैड नाउ फॉर्म्ड ग्रुप्स, चलो टेल मी व्हाट इज कॉमन बिटवीन ऑल दिस फोर वंस, ए तो कॉमन नहीं हो सकता, ये कौन है एक्स वाई जेड में, स्मिथ, व्हाई आर यू यूजिंग एक्स वाई जेड इफ द फंक्शन इज ऑफ ए बी सी, ओके मोक्षिल, वेरी गुड, सी इज कॉमन, देखो ए में कुछ कॉमन नहीं है, बोथ ऑफ देम आर इन सेपरेट रोज, ऊपर ए डैश है नीचे ए है, सो ए इज नॉट कॉमन, बी वाला पार्ट अलग है, एक में जीरो है एक में वन है, बट सी वाला पार्ट इज कॉमन, फाइन, सो दिस ग्रुप रिप्रेजेंट्स सी। चलो अब ये वन रह गया, इसको भी ग्रुप करना पड़ेगा, ये सो विल फॉर्म इट, फॉर्म अ ग्रुप लाइक दिस, व्हाट इज कॉमन इन दिस ग्रुप, इट्स इन द फर्स्ट रो, सो ए डैश इज कॉमन, और इन दोनों में से क्या कॉमन है, बी कॉमन है, बी सो माय सिंप्लीफाइड फंक्शन इज सी प्लस ए डैश बी, इजी। वैभव एक्स जेड कहाँ से आ गया, कब से आई एम सेइंग दैट डू नॉट यूज एक्स वाई जेड, इफ द फंक्शन इज ऑफ ए बी सी यू हैव टू यूज ए बी सी ओनली, अदरवाइज योर आंसर इज टोटली रॉन्ग, आप ऐसा लिखोगे जेड प्लस एक्स डैश वाई, भले आपने सब कुछ सही तरह से किया है बट योर आंसर इज रॉन्ग, योर फंक्शन इज ऑफ ए बी सी, ओके चलो आई होप नाउ यू हैव, यू आर गेटिंग अक्वेंटेड विद इट, यू आर अंडरस्टैंडिंग द प्रोसीजर, हाँ नाउ यू मे ऑल्सो बी गिवन द फंक्शन इन दिस फॉर्म, क्विकली सिंप्लीफाई द गिवन फंक्शन, यहाँ पे दिया है कितने वेरिएबल का फंक्शन है, थ्री वेरिएबल, रविच इन द अबाउ एग्जाम्पल, एक मिनट, हाँ रविच इज आस्किंग समथिंग, लेट मी गो देयर, रविच यू आर सेइंग कि कैन वी टेक वन अलोन, नो यू कैन नॉट टेक वन अलोन, हमारा फर्स्ट गोल क्या है कि वी हैव टू फॉर्म बिगेस्ट ग्रुप, बिगर ग्रुप इफ पॉसिबल, ठीक है, बड़ा ग्रुप जितना पॉसिबल है गो फॉर इट फर्स्ट, अगर बड़े ग्रुप्स पॉसिबल नहीं है देन ओनली गो फॉर स्मॉलर ग्रुप्स, व्हाई, बिकॉज स्मॉलर ग्रुप्स विल गिव यू मोर नंबर ऑफ टर्म्स, देखो यहाँ पे मैंने चार का ग्रुप बनाया, इट इट गेव मी अ सिंगल लिटरल, बट व्हेन आई फॉर्म ग्रुप ऑफ टू इट गेव मी टू लिटरल्स, और अगर मैं वन को अकेले लेती तो इट वुड बी ए डैश बी सी डैश, तीन लिटरल का ग्रुप, तीन लिटरल को रिप्रेजेंट हो जाते, ओके, सो यू डोंट हैव टू टेक इट एज सिंगल, यश इज ऑल्सो आस्किंग द सेम थिंग, वन को अलग नहीं लोगे, उसको भी आप ग्रुप करने का ट्राई करोगे, और अगर ग्रुप पॉसिबल नहीं है इन दैट केस ओनली यू हैव टू टेक इट अलोन, अदरवाइज योर नंबर ऑफ लिटरल्स विल इंक्रीज एंड इट विल नॉट बी अ सिंप्लीफाइड फंक्शन, ओके चलो नाउ शैल आई मूव अहेड, चलो 0 2 4 5 6 इज गिवन, ओके वी आर गिवन इट, आवर फंक्शन इज गिवन इन द टर्म्स ऑफ मिन टर्म्स, ऑल यू हैव टू डू इज सिंपली प्लेस योर वंस एट द गिवन मिन टर्म, जीरो कहाँ पे है, इधर है, यही है ध्यान रखना, ये जीरो है, वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये 4 5 6 7, पता चला, ये सो व्हाट वी विल डू, लेट मी रिमूव इट, अभी आपको याद रह जाना चाहिए,
या ऊपर देख के भी आप कर सकते हो, 1 1 1 is 7, तो 1 1 1 यहाँ पे रखोगे। चलो टू टू इज 0 1 0, 4 is 1 0 0, 5 is 1 0 1, 6 is 1 1 0। चलो बनाओ ग्रुप। वैभव गलत, विवेक विनी रॉन्ग, वैभव रॉन्ग, स्मित रॉन्ग, आई एम गेटिंग आंसर्स। सभी का गलत। मयूर आई थिंक इट्स करेक्ट, यस मयूर करेक्ट, शिवांग करेक्ट, फाइन। व्हाट डिड आई टेल यू, फर्स्ट ट्राई टू फाइंड आउट इफ बिगर ग्रुप्स आर पॉसिबल। यहाँ पे बड़ा ग्रुप बन रहा है तो दो दो के ग्रुप में नहीं जाओगे आप, ठीक है। इन बिगर ग्रुप व्हाट इज कॉमन, जेड डैश इज कॉमन, और फिर ये वाला वन अकेला रह गया तो इसको किसके साथ ग्रुप करोगे, ऐसे। सो व्हाट इज कॉमन इन दैट, एक्स और वाई डैश। सो दिस वुड बी योर सिंप्लीफाइड फंक्शन। एक्स कहाँ गया? त्रुषा हाउ डिड यू गेट वाई डैश? यू मिस्ड आउट समथिंग। जो रो में है रो तो कॉमन रहेगी ही ना, ओनली वाई डैश इज नॉट कॉमन, यू हैव टू लुक एट द रो आल्सो, सो एक्स वाई डैश शुड बी रैंक्स, यस। चलो सो नाउ, हाँ बोलो मैम, ये जो आपने टू का ग्रुप बनाया वो थ्री का भी तो हो सकता है ना, वो अगर पीछे ले या जाए मैंने तो। पहले ही बोला था यू कैन फॉर्म ग्रुप्स ओनली इन पावर ऑफ टू, यू कैन फॉर्म ग्रुप ऑफ वन, यू कैन फॉर्म ग्रुप ऑफ टू, यू कैन फॉर्म ग्रुप ऑफ फोर, बट यू कैन नॉट फॉर्म ग्रुप ऑफ थ्री, ठीक है। 1 2 4 8 16 वैसे ग्रुप बना सकते हो आप, क्लियर? पता चला 3 1 बाजू बाजू में है तो आप उसका ग्रुप नहीं बना सकते। चलो नाउ, अगर मैं 4 वेरिएबल का फंक्शन कहती हूँ तो कितने बॉक्सेस होंगे, कितने मिन टर्म्स होंगे? 16, वेरी गुड। तो 16 को कैसे बनाएंगे, लाइक दिस। क्या लिखूं इधर, ए बी, इधर सी डी, what shall I write on this? What if we make small group and zero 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 one? हाँ एक मिनट, हाँ बेटा wait. Tana, you are saying what if we make small groups and then simplify the equation? Double मजूरी क्यों हुई, हम simplification के लिए सीख रहे हैं ना, तो एक stage तक के map से लाएंगे और फिर Boolean algebra से करेंगे, so that would be useless. Fine Tana? So we directly want to jump to the direct solution. चलो सीडी में तो हमें पता है हम इस तरह से लिखते थे 0 0 0 1 1 1 1 0, व्हाट शैल आई राइट हियर, द सेम वे 0 0 0 1 1 1 1 0, पता चला सबको? तो ये वाली कौन सी टर्म होगी, दिस वुड बी 0, दिस वुड बी 1, फिर 2 कहाँ पे होगा, 3 कहाँ होगा, 4, 5, टेल मी वेर इज 6, वेर इज 6, 1 0 में, 0 1 1 0, यानी यहाँ पे 6 है। चलो 7 कहाँ होगा, 0 1 1, 8 कहाँ पे रखू, 8 कहाँ रखू, 1 1 1 0, 1 1 0 0 इज 8 ना रुषा, 1 1 1 0 इज 8, 8 का बाइनरी नहीं आता आप लोगों को, यस लास्ट रो 8 इज 1 0 0, वेयर इज 1 0 0, हियर, तो ये 1 होगा 8, दिस इज 8, ठीक है। चलो 9, वेयर विल आई हैव 9, 9 इज 1 0 0 1, लिखते जाओ मुझे बताओ क्या आप, आई विल नॉट राइट, आपको पता चलना चाहिए। 10 कहाँ पे होगा बताओ, वेर इज 10, यस 1 0 1 0,
दिस इज 11, वेर इज 12, 13, 14 और 15. अब आपको दिया जाए फंक्शन एफ इक्वल्स टू सिग्मा ऑफ 1, 3, 7, 9, 12. तो क्या करोगे, यू शुड बी नोइंग 12 यानी क्या. 12 यानी 1100. तो 1 1 जहाँ पे है, 0 0 है, वहां पे आप 1 रखोगे. 9 कहाँ है, तो 1001 इज 9, सो यू प्लेस अ 1 ओवर हियर. 7 इज, बाइनरी अच्छे से आना चाहिए, 7 इज 0111, सो ओवर हियर. 3 011, 0011 हियर, 1 हियर. पता चला, दिस इज हाउ यू विल बी प्लेसिंग वंस. अब बिफोर आई गो इन टू दैट, मिन टर्म्स कैसे प्लेस किए सबको पता चल गया ना. डिड यू ऑल अंडरस्टैंड? इफ यू हैव एनी डाउट लेट मी नो, वी आर गोइंग टू डू लॉट्स ऑफ एग्जाम्पल्स ऑन दिस. अभी डाउट है तो पूछ लो. ओके, अब इसके अंदर हाउ कैन यू फॉर्म ग्रुप्स. बुक को मैं फोल्ड कर रही हूँ इधर से, राइट? आई एम नॉट इन फ्रंट ऑफ यू, बट यू शुड नो कि अगर दिस इज द मिडल ऑफ माई बुक, 0 एंड 2 वुड बी ओवरलैपिंग, सो आई कैन फॉर्म ग्रुप्स ऑफ 0 एंड 2. ठीक है. सिमिलरली अगर यहां से मैं बुक को फोल्ड करूं, ठीक है, तो 0 एंड 8 का भी ग्रुप बन सकता है. क्लियर? यू कैन ऑल्सो फॉर्म, ध्यान से देखना ऑल ऑफ यू, यू कैन फॉर्म ग्रुप्स ऑफ 0 एंड 2 लाइक दिस. यू कैन फॉर्म ग्रुप ऑफ 0 एंड 8 लाइक दिस. यू कैन ऑल्सो फॉर्म ग्रुप ऑफ 4 कॉर्नर्स. अगर मैं बुक को फोल्ड करती हूँ तो 0, 8, 2, 4 सब ओवरलैप हो सकते हैं. ओके, तो 4 कॉर्नर का भी एक ग्रुप बन सकता है. पता चला सबको, ध्यान रखना. इधर भी एक ग्रुप बन सकता है, ऐसे ग्रुप्स भी बन सकते हैं, बट दिस थिंग वाज न्यू फॉर यू. कॉर्नर्स का ग्रुप बन सकता है. क्लियर? एनी डाउट इन ग्रुपिंग, हाउ टू ग्रुप वेरिएबल्स एंड ग्रुप्स कैन बी फॉर्म्ड ओनली 1, 2, 4, 8, 16, 32, उतने वंस का ही ग्रुप बन सकता है. एंड द मेन थिंग इज यू हैव टू कवर ऑल द वंस. ओके, चलो नाउ शैल वी सॉल्व सम एग्जाम्पल्स बेस्ड ऑन दिस. करें? हाँ कि ना, कि थक गए? आर यू एंजॉइंग? जिसको पता नहीं चल रहा होगा, दैट दे मस्ट नॉट बी एंजॉइंग, अदर्स वुड बी सेइंग कि हाँ मैम एग्जाम्पल दो. अगर पता नहीं चल रहा है तो डोंट हेसिटेट इन आस्किंग. चलो आई एम गिविंग यू वन टास्क. I'll give you, let us solve example based on 4 variable. ठीक है, ये मेरा f of w x y z है. 0, 1, 2, 4, 5, 6, 8. बहुत गंदा लिख रही हूँ, आई नो. 0, 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 12, 13, 14. ठीक है, फटाफट हो जाएगा. सी व्हेन यू एक्सपांड दिस, व्हेन यू राइट मिन टर्म्स, इट वुड बी अ वेरी बिग इक्वेशन. बट मैन, व्हाई डोंट वी प्लेस 10 बिफोर 11? एक मिनट. हाँ सौम्या, 10 बिफोर 11 देखो, हमें ये 1, 2, 3, 4 कैसे लिखा है मैंने, दीज आर मिन टर्म्स. ये 10 वाले बॉक्स में एबीसीडी की वैल्यू क्या है बताओ आप मुझे. एबीसीडी की वैल्यू क्या है? 1010 है. वॉट इज 1010 इन डेसिमल? इसलिए मैंने 10 इधर रखा. ठीक है, यहाँ पे ये वाले बॉक्स में इट इज 1011. 1011 क्या होगा? 11. इसलिए 11 इधर आया. ये हमने पैटर्न रटी हुई नहीं है. दिस इज नॉट लाइक यू डोंट हैव टू मग अप दिस पैटर्न की 0, 1, 2 इधर, 3 इधर. ये 1, 2, 3, 4 कैसे आया? लुकिंग एट दिस एबीसीडी वैल्यूज. अंडरस्टूड?
इसलिए आई टोल्ड यू कि अगर भूल से भी आप इधर 1 1 की जगह 1 0 लिखोगे तो आपकी सारी पोजीशन चेंज हो जाएगी. दिस गेम ऐप शुड फॉलो ग्रे कोड ओवर हियर. ओनली 1 बिट शुड चेंज एट अ टाइम, तभी आप ग्रुप्स बना पाओगे. ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि एक्स वाई के बाजू में अगर एक्स डैश वाई है, राइट, दिस इज 1 1 एंड दिस इज 0 1, एक ही बिट चेंज हो रही है एट अ टाइम, तभी एक्स वाई और एक्स डैश वाई का ग्रुप बनेगा. वाई कॉमन, एक्स प्लस एक्स डैश, और ये सिंप्लीफाई हो पाएगा. इफ दे आर डिफरिंग इन टू वेरिएबल्स देन यू विल नॉट बी एबल टू फॉर्म ग्रुप ऑफ देम, कुछ कॉमन नहीं निकलेगा. फाइन, इसलिए वी हैव टू फॉलो ग्रे कोड प्रोसीजर ओवर हियर. अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू? ये 1 2 3 4 कैसे आया? आई डिडंट राइट इट डायरेक्टली, आई रोट इट फ्रॉम दीज वैल्यू. 0 0 0 0 इज 0. ठीक है, चलो लेट अस मूव अहेड नाउ. अभी एग्जांपल करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा. फोर वेरिएबल मैप, फोर वेरिएबल फंक्शंस, और डिजाइन ऑफ फोर वेरिएबल मैप. हाँ, एनीवन वाज आस्किंग समथिंग, अनम्यूट योरसेल्फ, डोंट हेसिटेट इन आस्किंग. पूछो क्या डाउट है. इतना लिखना सबको आ गया. ठीक है, अब जीरो जीरो यानी क्या? व्हाट इज बाइनरी ऑफ जीरो? जीरो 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 जीरो. तो इधर मैंने एक वन रख दी. व्हाट इज वन? जीरो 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 वन. वेर इज जीरो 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 वन? ओवर हियर. टू कहाँ पे है? टू इज जीरो जीरो वन जीरो. जीरो जीरो वन जीरो. फोर जीरो वन डबल जीरो. फाइव जीरो वन जीरो वन. सिक्स नहीं, हाँ सिक्स कहाँ पे है? सिक्स इज जीरो वन वन जीरो. वेर इज जीरो वन वन जीरो? जीरो वन वन जीरो. फिर एट कहाँ पे है? वन डबल जीरो. नाइन वन जीरो जीरो वन. ट्वेल्व डबल वन डबल जीरो. कहाँ है डबल वन डबल जीरो? इधर. फिर थर्टीन वन वन जीरो वन. फोर्टीन, थक गई मैं. फोर्टीन कहाँ पे है? वन ट्रिपल वन जीरो. ट्रिपल वन जीरो इधर. चलो डन, आई हैव प्लेस्ड ऑल द वंस. लेट अस फॉर्म द ग्रुप्स. सबसे बड़ा ग्रुप कौन सा पॉसिबल है? ग्रुप ऑफ बिगेस्ट ग्रुप. विच ग्रुप आर यू एबल टू सी? ग्रुप ऑफ एट. यस, आठ का ग्रुप पॉसिबल है. ओके, चलो टेल मी व्हाट इज कॉमन इन दिस एट का ग्रुप. इन दोनों में से कुछ कॉमन होगा. क्या कॉमन है? वाई डैश. यस, कौन सी डैश लिख रहा है? त्रुषा. द फंक्शन इज ऑफ डब्ल्यू एक्स वाई जेड. चलो अब ये वाई डैश हो गया. कुछ और कॉमन नहीं है ना इसमें? नहीं. बताओ अब क्या करें ये तीन का? ग्रुप ऑफ थ्री इज नॉट पॉसिबल. यस, वी विल फॉर्म ग्रुप ऑफ फोर. कैसे? ग्रुप ऑफ सिक्स इज नॉट पॉसिबल, वरना तो हम तीन तीन का बाजू में कर देते. ठीक है, इसलिए हमने क्या किया? ग्रुप ऑफ फोर बनाया. चलो ये ग्रुप में से क्या कॉमन है? W डैश इज कॉमन और Z डैश इज कॉमन. ऊपर से Z डैश कॉमन है और इधर W डैश कॉमन है, राइट? अब ये वन बेचारा अकेला रह गया. वैभव ग्रुप ऑफ टू ना, अगेन ग्रुप ऑफ फोर. बड़ा ग्रुप पॉसिबल है तो उसको पहले बड़े ग्रुप में कंसिडर करो. ठीक है, अगर बड़ा नॉट पॉसिबल देन गो फॉर स्मॉलर ग्रुप्स. चलो टेल मी व्हाट इज कॉमन इन दिस ग्रुप. इन दोनों में से वन कॉमन है, सो एक्स इज कॉमन, और लास्ट दोनों में से जेड डैश. सो दिस वुड बी योर फाइनल आंसर. अंडरस्टूड मैम? डब्ल्यू डैश एंड जेड डैश वो पहले वाले लार्जर ग्रुप से है ना? W डैश डैश ऊपर वाला जो ग्रुप बनाया हाँ, उसके बस लिए. वही वही. हाँ, वो 0 0 और 1 0 वाले अपर.
देखो ऊपर वाले चार में क्या कॉमन है, तो दो रोज कॉमन है, ये दोनों में क्या कॉमन है, ये डब्ल्यू वाला एक्स पार्ट कॉमन डैश है, एंड वाई एक्स डैश नहीं, सॉरी डब्ल्यू डैश कॉमन है, जीरो जीरो है, एक्स सॉरी टू टू जीरो, सॉरी एक्स इधर वन है, और ये दोनों लास्ट फर्स्ट और लास्ट कॉलम में क्या कॉमन है, फर्स्ट वाला चेंज जेड हो रहा है, डैश देखो इधर जीरो है इधर वन है, सो इट कैन नॉट बी ग्रुप, जेड की वैल्यू सेम है बट दैट इज जीरो, सो जेड डैश इज कॉमन। यस ओके I will have to take one extra class in the next week. हमारा फ्राइडे वाला क्लास जा रहा है, राइट? फ्राइडे को छुट्टी है, सो वी विल मिस वन लेक्चर बिफोर योर क्लास टेस्ट, सो आई विल बी टेकिंग वन एक्स्ट्रा क्लास, आई लुक एट योर टाइम टेबल, बेटा फ्राइडे इज हॉलीडे एंड हेंस आई विल नॉट बी एबल टू टेक योर क्लास ऑन फ्राइडे, सो वी विल कीप वन एक्स्ट्रा क्लास लुकिंग, टेल मी योर फ्री स्लॉट, कब फ्री स्लॉट होता है आपका? आई एम गिविंग यू टू टू थ्री टू क्वेश्चंस पर होमवर्क, एफ ऑफ डब्ल्यू एक्स वाई जेड इक्वल्स टू सिग्मा 2, 3, 12, 13, 14, 15, ठीक है, ये फर्स्ट एग्जाम्पल। सेकेंड एग्जाम्पल एफ ऑफ ए बी सी डी इक्वल